दोस्तों ये लड़का बीच सड़क पर ऐसी 3D पेंटिंग बना देता है जिसे देखकर तो सड़क से गुजरने वाले लोग चौंक जाते हैं। पहले तो वो ब्लैक कलर से शेडो बना लेता है जो कि देखने में कुछ रियल सा लगेगा। ये लड़का 3D पेंटिंग बनाए उससे पहले अगर आप स्कूल जाते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं समझ जाऊंगा आप स्कूल नहीं जाते हो। और कमेंट में अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम लिख दीजिए। गाइस ये लड़का कुछ इस तरह की पेंटिंग बना देता है जो कि एक गहरे गड्ढे में पानी भरा होता है और दोस्तों वहाँ से जाने वाले लोग साइड से निकल रहे होते हैं क्योंकि उनको रियल जैसा लग रहा होता है। फिर बाद में दो कुत्ते आते हैं और 3D पेंटिंग को देखकर भाग जाते हैं।